वर्कम मेरे प्यार्यारे व्यूवर्स को लिया का मक मक्रमा से वैलकम जी आज हम जा रहे हैं जी मक्करमा से मैदान साले मैदान साले मक्का मुकर्मा से आठ घंटे अठारह मिनट की मसाफत पे है ये गूगल मैप आप देख सकते हैं जिन्होंने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो उनसे रिक्वेस्ट है कि प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब दें वीडियो मुकम्मल देखें और चैनल को लाइक कर दें यह जो सामने आपको पहाड़ नजर आ रहे हैं ये वो पहाड़ है जहाँ पे हजरत सलम की कौम कौम समूद रहती थी गदीम अरब के शुमाल मगरबी इलाके में वाक़ वादी करा अपने हरियाली और शदाबी में बे है इस वादी पे कौम सम की हुक्मरानी का राज था जबकि इसे मद मकबल जनूबी मशरकी अरब पर कौम आत काबज थी कम सम भी कौम आत की तरह नहाय ताकतवर तोल ज़बरदस्त शान शवकत की मालिक थी और उससे फ़न तमीर में भी कमाल असल था पहाड़ों को तराश करके इंतहाई खूबसूरत अमारतें बनाने का फ़न गोया इन पर ख़त्म था इस कौम के दारकूमत का नाम हजर था जो हजाज और से शाम जाने वाले गदीम रास्ते पर वाक़ था अब ये आलाका मैदान साले कहलाता है मैदान साले के कदीम शहरों में एक शहर उसको आला कहते हैं जो आज भी बो रौनक और आबाद है मदीना मुनवर से तबूक तो जाते हुए बड़ी शायर पर तकरीबा साढ़े चार सौ किलोमी मीटर की मसाफत पर ये शहर वाक़ है वादिया एक जगह अब्रथ ये वो जगह है जहाँ पे हैदरतम की कौम पर अल्लाह तला का आज़ाब आया था ओला शहर से वादिया समोद में दाखिले का रास्ता है सऊदी हुकूमत ने वादय समोद की तारीख की पेश नज़र उन्नीस सौ बहत्तर में ऐसे सियाहों के लिए खोल दिया था यहाँ के रेलवे स्टेशन का नाम भी मैदान साल रख दिया गया है ताकि वादी में दाखिले दाखिले के लिए मकमा सेहत से अजदनामा लेना ज़रूरी है ये लोक दोक मैदान चटान बयान अठारह से बीस मरबा किलोमीटर पर फैला हुआ है जहाँ हजारों एक, एकड़ के रकबे पर वो खूबसूरत तरह अमारात हैं जिन्हें कौन समुद्र ने सुर्ख सख्त सुर्ख चट्टानें तराश करके बनाया था दूसरी जनर नरम मदानी इलाके में आलिशान मकानात के खंडराते हैं एक हज़ार साल कबल मसीह के इन फन पारों को देखकर आज के जदीद तरक्याफ्तः इंसान और मायरे तमीरत हैरान रह जाते हैं सुरख चटानों के अंदर इस शहर खामोशों की हज़ारों तारीखी इमारतों की मौजूदगी ये बताती है कि इस ज़माने में भी इस शहर की आबादी चार से पाँच लाख से कम न होगी जिसे इन बदअमालियों और नाफरमियों के सबाब एक ज़ोरदार तेज और होलनाक आवाज़ के जरिए आनाफाना हला कर दिया गया है कराने पाक में अल्लाह ताला फरमाता है और समूद के साथ क्या किया गया है जो वादी कराम में पत्थर तराशते और घर बनाते थे सूरतफर आयात नंबर नौ दो हज़ार आठ में कौम मुतहद के अदारे यूनेस्को ने इसे सऊदी अरब का पहला आलमी वर्षा करार दिया है हैदर साल के मनसब नबूत पर कौम अपनी आलिशान महिला सरसब्ज व शादाब खेत खलीन खूबसूरत मरगज़ारों नामतों की फरावानी के सबाब गुरो तकबर सरकशी के नशे में चोरते और चूँकि तकबर और कुफर का जोली दामन का साथ है यह तो एक भी ये भी बिलिस के परकारार बन गए हालांकि कुछ ही अर्सा पहले कमे आद में भी कह रहे हैं मनाजर इनके सामने थे ये भी अपने हाथों से तराशे हुए पत्थर के खुदाओं की कीबादत करते थे इनके माशरे से हक और ना इंसाफ ना पैदा हो चुका था बेहयाई फाशी आखिरी हदूद छू रही थी मुकदस इंसानी रिश्तों का एहतराम ख़त्म हो चुका था रक्स व सर्द आश वशरत शराब व शबाब इनकी जिंदगियों की लाजमी जुज़ बन चुके थे ऐसे में अल्लाह ताला ने इस कौन में से एक खुदा तरस और बहुत नेक इंसान अदरत सलमाम को नबूवत के मनसब पर फैज़ फरमाया कराने क्रीम में शादी बारी ताला है हमने कौम सम की तरह इनके बाईस साले को बेजा सूरत हरफ़ आयात नंबर सेवेंटी थ्री दीगर नबियों की तरह रसालम ने भी अपनी कौम को राय रास्त पर लाने की बहुत कोशिश की वो दिन रात इन्हें समझाते रहे कि अम तुम अल्लाह की अबादत करो इसके साथ तुम्हारा कोई मबूब नहीं है इसने तुमको पैदा किया और आबाद किया तो इससे मफ़रत मांगो और इसके आगे तोबा करो बेशक मेरा पर नज़दीक भी है और दुआ का कबूल करने वाला भी है सूरत सयात नंबर एक आठ इस पर उनके ख़िलाफ़ हो, हो गई हूँ गोया हुई उन्होंने कहा कि ए सलाम इससे पहले हम तुमसे कहीं तरह की उम्मीदें रखते थे अब वो मुनकदा हो गई क्या तुम हमको इन चीज़ों से मना करते हो जिनको हमारे बुज़ुर्ग पूजा पोते चले आए हैं और जिस बात की तरफ तुम हमको बताते हो इसमें हमें कोमी शोभा है सूरत हुद आयत नंबर 62 हजरत सलेह अल सलाम के सिलसिले आज व नसीहत तो और इसके नतीजे में गरीब लोगों का लाना खुम सम के सरदारों के लिए तशवीश का बायस था दरअसल गुरोर तकबर की दलदल में फंसे ये लोग इस बात का तसबर भी नहीं कर सकते थे कि कोई आम आदमी इस तरह मफलों और चौक चराहों पर खड़ा होकर इनके आबा के खजानों खुदाओं की नफी करे और सिर्फ एक हिंदे रब की अबादत की बात करे चुनाचिए इस मसले का हल ढूंढने के लिए सब सिरदार सर जोड़ कर बैठे और फिर मुतफ़ा तौर पर एक नतीजे पर पूछने के बाद उन्होंने सदर सलाम को बुलाया और कहा ऐसा सलाम सर तुम अल्लाह के सच्चे पैगम्बर हो तो कोई हमें ऐसा मुआवजा दिखाओ जिसे देकर हम तुम पर यकीन आ जाए हजर सल ने फरमाया मेरी कौम के लोगो तुम क्या आत्माजा देखने चाहते हो उन्होंने कहा हम चाहते हैं कि ये जो सामने चिकान है इसमें से एक ऐसी सी उठनी बरामद करो जो गोबन हो बच्चा दे हम सब के लिए दूध में महै करें इसमें फ़लाँ फलाँ खूबिया हो होंजरत सल आल्लाम ने इनसे फ़रमाया अगर मैं तुम्हारी शर्त पूरी कर दूँ तो तुम क्या अल्लाह पर ईमान ले आओगे उन्होंने जवाब दिया हाँ हम तुम्हारे रब रबर ईमान ले आएंगे हजरत सल ने अल्लाह तला की हुज़ूर गड़गड़ा कर दुआ फरमाई और अपने कौम की फरमाइश पूरी करने की इल्तिजा की अल्लाह तला ने अपने नबी की दुआ को कबूल फरमाया और देखते ही देखते चट्टान शक हो गई और इसमें से एक तोल कदामत खूबसूरत ऊटनी बरामद हुई जिसमें वो सब खूबियाँ थी जिनकी कौम समूह ने फरमाश की थी ये मरिकलक़ुल मनाजर देख कर कौम समोद लाजवाब हो गई इस मौके पर कौम के सिरदारों में से एक जंदा बिन उमरों बिन मलाद बिन वबैत अपने चंद साथियों के साथ ईमान ले आया लेकिन अक्सरियत अपनी हद दर्मी पर कायम रही और इसे जादू का कमाल ज़ाहिर करती रही इस मौके पर रजरतल ने अपने कौम से फरमाया मेरी कौम ये नकात अल्लाह यानि अल्लाह के भेजिए उठनी है जो तुम्हारे लिए एक मोजा है अब तुम इसे अल्लाह की ज़मीन में खाते हुए छोड़ दो और इसे किसी तरह की तकलीफ़ ना देना वरना अल्लाह का अजहा तुम्हें फौरी पकड़ लेगा सूरत आयात नंबर चौंसठ उठनी और इसका बच्चा सारा दिन नखलसान में चरते रहते थे जबकि बीले वाले पेट भर के उठनी का दूध पीते थे लेकिन वो कब वो कभी कम ना होता हजरत साल असलम ने कुएँ के पानी को भी तकसीम कर दिया था एक दिन उठनी पानी पीती थी और एक दिन समोद के लोग जब उठनी पानी पीने आती वो कुएँ का सारा पानी पी जाती कुरान करीम में अल्लाह ताला फरमाता है कि साल आसलम ने अपनी कौम से कहा देखो ये उठनी है एक दिन इसकी पानी पीने की बारी और एक दिन माइन रोज़ तुम्हारी बारी और इसको कोई तकलीफ ना देना ना नहीं तो तुमको सख्त अजाब पकड़ पकड़ाएगा आएगा शाहरा, आयात नंबर एक सौ पचवंजा एक सौ छवंजा कुछ अरसे बाद कौम सम को उठने की मौजूदगी कटकने लगी इन्हें अपने हरे भरे नखल सोनों में आज़ादी से घूमती फिरती उठनी एक आँख नाम बहती थी जब वो ये, दे ये देखते कि अपनी बारी आने पर उठनी एक ही सांस में पूरे कुएँ का पानी पी जाती है तो हैरान होकर इसे जादू से, से तशबिया देते आखिर का शैतान की अकसाने पर उन्होंने उठनी से जान छुड़ाने की तदबीर सोची शुरू कर दी इसका एक ही हल था कि इसे हलाक कर दिया जाए मगर कैसे कोम सम के सिरदार ये काम खुद अपने हाथों से अंजाम देने को तैयार न थे सो उन्होंने दो न्याय पहुंचे और मालदार खंतनों की आजाद मानसों को राजी किया कि वो कौम के किसी नौजवान से ये काम करवाएं, जिसपे इन औरतों ने दो आबाश शराब शबाब की रसम नौजवानों को उठने के कैथल भी हम अदा किया जिसके साथ मज़ीद सात वाश नौजवान शामिल हो गए करान पाक की सूरत नंबर में अल्लाह तलाम का वाक़ बयान करते हुए फरमाया शहर में नौ अफराद की एक जमात थी जो मुल्क में फसाद मचाते फिरते थे वह असला नहीं करते थे सूरत नंबर नम्ब, सूरत नंबर आयात नंबर फोटी एट और फिर प्रोग्राम एक दिन ये नौ अफरा ऊँटने के इंतज़ार में कुएं के पास खाट लगा के बैठ गए जबकि कौम के लोग अल्लाह के असाब के डर से चुप कर ये मनाजर देखने लगे जब उठी कुएं के करीब आई तो मसना मसद नामी शख्स ये ने तीर चलाया जो इसके पटली पे पोस्ट हो गया टांग से खून का फवारा जारी हो गया उठनी को जख्मी करके बाकी लोग खौफ ज़दा होकर पीछे हट गए ये मनाजर देखकर कर दोनों औरतें आगे बढ़ी। भरदू को बुरा भरा कहना शुरू कर दिया जिस पे कबीले के सबसे कूमी कभी शख्स कदार बिन सल्फ आगे बढ़ा और तलवार के भरपूर वार से ऊँटने के कुंचे यानी पिछले पाँव के ऊपर का हिस्सा काट डाला ऊँटनी शदी जख्मी होकर ज़मीन पे गिर पड़ी एक जोरदार चीख मारी इसी असना में ज़मी उठनी को घेरे में लेकर इस पे ने तलवारों की ला तादाद वार किए गए जिससे वो हलाक हो गई इधर इसका बच्चा भागता हुआ पहाड़ पर चढ़ा और चीखें मारता गैब हो गया एक रवायत यह भी है कि इंदरिंदों ने पीछा करके इसे भी मार डाला वल्ला उठने के कत्ल के बाद जब इन लोगों ने देखा कोई अजाब नाजल नहीं हुआ तो मारे खुशी के दीवाने हो गए जश्न मनाते हुए चीख चीख कर रदरस आसलम को चैलेंज करने लगे कि तुम जिस अजाब से डराते हो इसे लाकर दिखाओ कराने पाक में अर्षादे बारी ताला है आखिर उन्होंने उठने की काट डाला और अपने परोदगार के से सरकशी की और कहने लगे हजरत जिस चीज से तुम हमें डराते थे अगर तुम अल्लाह के पैगम्बर हो तो इसे हम पर ले आओ सूरत अराफ़ आयत नंबर सेवेंटी सेवन नाकतल्ला के कत्ल की खबर सुनकर हजरत हो गए और फरमाया इस बदनसीब को अल्लाह के अजाब से कोई नहीं बचा सकता इधर समोद के लोगों की दीदा दिलेरी और जरूरत में मज़ीद इजाफा हो गया इनके दिल से डर और ख़ौफ निकल चुका था चनाचे उन्होंने इस रात हजरत सल्लाम को भी कत्ल करने का प्रोग्राम बना लिया ताकि उठनी के साथ इनका भी किस्सा ख़त्म हो जाए वो नौ अफराद एक पहाड़ी की खाई में चुप कर बैठ गए ताकि हज़रत सल वहाँ से गुजरे तो इन उन्हें कत्ल कर दिया जाए मगर कायन का मालिक अल्लाह ताली समूद के हर मकरब और शैतान की चाल बाजियों से खूब वाकिफ था चनाचे पहाड़ से इन पर पत्थर बरसाए गए जिनसे वो सब हलाक हो गए दूसरे दिन जब लोगों का वहां से गुजर हुआ तो देखा कि नौ के नौ अफरात पत्थरों के नीचे मरे पड़े हैं साल इस्लाम को उठने का कतल का बड़ा गम था और अब में हजत हो चुका था अल्लाह ताला के वादे के मुताबिक अब अजहब आना ही था हजरत ने अपनी कौम को मतलब फरमाया कि अब तुम्हारे पास ऐश वशरत के सिर्फ तीन दिन बचे हैं इसके बाद एक सख्त अजाब तुम पे नाजल होगा अल्लाह ताला फरमाता है कि जब उन्होंने कूचे काट डाली तो सलम ने कहा अपने घरों में तीन दिन और फ़ायदा उठा लो ये वादा झूठा नहीं है सूरत अलौत अत नंबर सिक्सटी फाइव अलर सल्लम की बात सुनकर वो लोग कासी मजाक और करने लगे और तंज़िया इस्तासवार किया कि ये तीन दिन हम कैसे गुजारेंगे सल सामने फरमाया पहला दिन तुम्हारे चेहरे सर्द हो जाएंगे दूसरा दिन सुरख हो जाएंगे और तीसरा दिन तुम्हारे चेहरों पर नसीबियत बुरी तरह अया हो जाएगी यानी वो सियाह पड़ जाएंगे। चौथे दिन तुम पे कह रहे अला नाजल होगा और फिर जब दोनों दिन ऐसा हो ही होगा तो फिर खौफ ज़्यादा हो गए इंतज़ार करने लगे कि अब किस किस्म का हज़ाब नाजल होने वाला है अभी चौथे दिन का सुरो सुरु ही हुआ था कि आसमान से एक बहुत तेज ची की आवाज़ चिंगार की सूरत बुलंद हुई जिसने इनके कानू के पर्दे फाड़ दिए दिल हिला दिए चीख की आवाज़ के साथ इनकी रोहें जिस्मों के साथ छोड़ने लगी और अपनी अपनी जगहों पर ऊंधे पड़े सुख सुख कर ख़त्म होने लगे कुछ ही देर में लाखों अफराद पर मुश्तम नहायत के भी ताकतवर वो कौम जानवरों के खाए हुए भूसे की तरह ढेर हो चुकी थी कुफ़ोर शिरक़ में मुबतलाकबर में डूबे लोगों का शानदार बारों ने शहर शहर खामोशियों में तब्दील होकर अमशा के लिए इबरत का निशान बन गया अल्लाह ताला का करान पाक में अरसाद है जिन लोगों ने, ने जुल्म किया था इनको चंगाहट की सूरत में आज़ाब ने पकड़ा वो अपने घरों में ऊंधे पड़े रह गए गोया कभी इनमें से बस ही ना थे सुन रखो कि समूद ने अपने पर्वदगार से कुफर किया और सुन रखो समूद पर पटार है सूरत हौद आयात नंबर सिक्सटी सेवन सिक्सटी एट अल्लाह तला ने इस अजाब से और इन पर ईमान लाने वालों को महफूज रखा चिनाची अल्लाह फरमाया जब हमारा हुक्म आ गया हमने सल आमाम और जो लोग इनके साथ ईमान लाए थे इनको अपनी मेहरबानी से बचा लिया और इस दिन की रसोई से महफूज रखा बेशक तुम्हारा परददगार ताकतवर और ज़बरदस्त है सूरत आयात नंबर सिक्सटी सिक्स हजरत इबन मरवा रज़ी से मरवी है कि नो हिजरी में रसूल तो भोग जाते हुए जब वादी समूह से गुजरे तो आप सलील लाम ने वाँ और उजड़ी हुई जगह को देख कर साहब रजी से फ़रमाया यहाँ से जल्दी से गुजर चलो और अगर पानी की ज़रूरत हो तो सिर्फ़ इस कुएँ का पानी इस्तेमाल करो जिससे हजरत व्ल्लम की उठनी पानी पिया करती थी बाद सबा रजी ने दूसरी कुओं से पानी लेकर आकर ऊँटा आटा गोंद लिया था आप ने इसे फेंकवा दिया इस अरसे में आप सलील्हल वम तो खब्वार करते रहे फिर नबी करीम सलील आसम ने अपने साहबा को मना फरमाया कि सम से हलाक हुई इनके घरों और बस्तियों में नया जा ना जाया करें और फरमाया गया मुझे खौफ है कि कहीं तुमको भी तुमको भी वही अजब ना पहुँच जाए जो इनको अजाब पहुँचा था लिहाजा इनकी के पास ना जाओ ये देख सकते हैं आप ऊंची ऊंची पहाड़ और पहाड़ों के अंदर उन्होंने किस तरह से घर बनाए हुए थे यकीन करें जब आदमी ख़ुद जाके देखता है तो इंसान के रुँटने खड़े हो जाते हैं कि वो जगह है जहाँ अल्लाह ताला का अजाब आया था और इनकी घर इनकी चीज़ें देख के आदमी तक भी हैरान रह जाता है कि किस तरीके से उन्होंने देख आजकल का जो नया दौर है जिस तरीके से हम डिजाइन बनाते हैं वो डिज़ाइन मैं वहाँ जा के देख के हैरान रह गया और जो बड़े बड़े गेट और डुब्लैक्स रोम विला टाइप रोम और ये मेन गेट आप देख सकते हैं कितनी खूबसूरती से बनाया गया ना उस पर सीढ़ी थी ना स्कलीटर थे ना कुछ क्रेन थे लेकिन किस तरीके से इतने बड़े बड़े पत्थर और इतनी हाइट के ऊपर किस तरह वो लोग चढ़ा करते थे मैंने बड़ी कोशिश की है कि किसी तरीके से दूसरे डुब्लैक्स या तीसरे फ्लोर के ऊपर जाऊं लेकिन कोई तरीका नहीं था क्योंकि हमारे पास कोई ऐसा सिस्टम नहीं था सीढ़ी नहीं थी कि हम सीढ़ी से लेकिन वो कौन किस तरह ऊपर जाया करती थी आप यकीन करें कि इसकी इतनी गहराई है वो भी आपको मैं दिखाता हूँ और बेड इस तरीके से ये देखें बेड लगे हुए हैं और अंदर ये देख सकते हैं आप कितने बड़े बड़े बेड बने हुए हैं बेड बने हुए, हुए हैं कुर्सियाँ बनी हुई हैं सोफ़े बने हुए हैं उस ज़माने में ये चीज़ें सब बनी हुई है देख सकते हैं आप कि बंदा हैरान रह जाता है इसका बेड का साइज़ आप देखें जिस तरह आज का स्टैंडर्ड साइज़ होता है वही साइज़ है आप देख सकते हैं तो मैं तो ख़ुद हैरान रह गया ये उनकी अंदर रख चीज़ें रखने के लिए और बहुत लोगों ने ये दूर से आप देखें तो आप का दिल जो है ये देख सकते हैं अब मैं दूर से आपको दिखा रहा हूँ ज़रा ये देखें किस तरीके से अल्लाह ताला ने इस तम के ऊपर अज़ाब नजल फरमाया इनशाला मेरी एक और वीडियो भी है वो वीडियो में आपको वो आबादी की वीडियो दिखाऊंगा ठीक है तो इनशा नेक्स्ट वीडियो आप ये वीडियो मुकम्मल देखें और मैं इनशाला नेक्स्ट वीडियो भी आपकी खिदमत में लेके आने वाला हूँ यह आप देख लें का गेट यहाँ से ये अंदर जाया करते थे सारे जितना बहुत बड़ा एरिया है जिस तरह मैंने आपको तफसील भी बताई है काफ़ी बड़ा एरिया है लेकिन पूरा एरिया चेक करने में मेरे ख्याल में दो दिन भी काफ़ी नहीं होंगे तो ये मैंने जो मेरे से हो सकता था मैंने आपकी खिदमत में कोशिश की कि आपकी खिदमत में लेके आऊँ शार्ट शार्ट में लेके आया और ये देख सकते हैं कितने बड़े बड़े पहाड़ हैं और इनके पहुँचाई और इनशाला जो दूसरी वीडियो है उस वीडियो में भी मैं इन आपको और मज़ीद अच्छी अच्छी चीज़ें दिखाऊँगा मैदान साले की तारीखी जो जगह है ये आप देख सकते हैं और मख्तलिफ उनके जो है न मख्तल जगह पर उन्होंने बनाए हुए थे ये सब एक ही जगह पर नहीं हैं तो ये मैं आप मलका की जो बेटी थी ये मलिका की बेटी का ये कसर हुआ करता था ये देख सकते हैं आप ये मलिका की बेटी जो थी उसका कसर था और इसके बाहर आप देखें उसके बाहर भी उसने जिस तरह हमारे आजकल टेरेस होते हैं टेरेस के बाहर चीज़ें लगी होती हैं सेम उसी तरीके से अंदर बेड लगे हुए हैं बाहर सोफ़े लगे हुए हैं और अभी मैं आपको ये चीज़ भी बताना चाहता हूँ कि हज़रत इबन कसीर रमत ला के मुताबिक आपका इंतकाल दो सौ इक्सी की उम्र में हुआ महफसरीन में इस पर मुख्तफ़ रे हैं कि में कौम पर अज़ाब के बाद स्म कहाँ कयाम फरमाया अक्सर ने तरीर किया कि समूद की हलाकत के बाद ईमान के साथ शाम तशरीफ़ ले गए फिर फलस्तिन में कुछ अर्सा गजारा कयाम के बाद मकरमा में आ गए और वहीं इंतकाल हुआ एक राय यह भी है किसम कौन पर अज़ाब के बाद उमान सलाल से दो सौ किलोमीटर दौर नस्क के मकाम पर आबाद हो गए जहाँ इनका इंतकाल हुआ नस्क में इनसे मनसूब एक मज़ार भी है जहाँ ज़ाहरीन कदीर कसीर तदार में फातह के लिए जाते हैं और ये आप देख सकते हैं कि ये इनके हैंड राइटिंग भी लिखी हुई है और मुख्तलिफ कोई बाज़ के निशान कोई ऐसी ऐसी चीज़ें बनी हुई हैं आदमी देख के हैरान और परेशान हो जाता है तो अगर मेरी वीडियो आपको अच्छी लगी तो मेरी वीडियो को लाइक करें मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को आन पे रखना था हर नए आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सके इन दोबारा मुलाकात होगी अगली वीडियो तक जब तक मुझे दीजिए इजाज़त अपना ख्याल रखें अल्लाह हाफि अलकम व वक्